ये जो बैड सा आवाज़ आप सुन रहे हैं ये होंडा रिबॉन 2010 मॉडल की है। अच्छा, इसमें मसला क्या था, इसका जो कैटलिटिक इन्वर्टर है उसकी कंडीशन में सबसे पहले आपको दिखाऊं। ये इतना ज़्यादा वेल्ड हुआ हुआ था, इतनी ज़्यादा गाड़ी घुटी हुई थी, गाड़ी की फ्यूल कंजप्शन 6 से ऊपर नहीं जा रही थी। डायग्नोस करने के पता लगा कि इसके अंदर हनीकॉम्ब निकाल के ये फिल्टर लगाया हुआ है। इसके सुराख देखें आप कितने माइनर हैं और इतना सारा स्पेस जो है वहाँ पे प्लेट लगी हुई है। जब प्लेट लगी होगी, गाड़ी का इंजन का पूरा फ्लो नहीं निकलेगा तो डेफिनेटली जो ड्राइवर है वो एक्सीलेटर ज़्यादा पुश करेगा और गाड़ी फ्यूल एक्स्ट्रा कंज्यूम करेगी। हम अब इसको रिप्लेस कर रहे हैं और हमारे पास ऑप्शन में मौजूद है होंडा का ओरिजिनल चाइना का सबसे हाई ग्रेड यूरो 2 कैटलिटिक इन्वर्टर, जिसकी मैंने अपने क्लाइंट को 6 मंथ की वारंटी दी है। मेरे पास तमाम गाड़ियाँ कैटलिटिक और साइलेंसर दस्तयाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं। रिप्लेस के बाद गाड़ी बिल्कुल 100% एक्यूरेट हो जाएगी, जिससे गाड़ी की फ्यूल कंजप्शन और पिक दोनों चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। गाड़ी का